आज हम जंगलों में पाए जाने वाले एक ऐसे फलदार पेड़ के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि अपने खट्टे मीठे रसीले फलों के लिए जाना जाता है। और इस प्लांट की अगर हम मेडिसिनल वैल्यू की बात करें तो जड़ से लेकर पत्ती तक सब कुछ मेडिसिन के तौर पर यूज किया जाता है। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल के थ्रू आपको ऐसी ही रेयर एंड इंटरेस्टिंग नॉलेज मिलेगी, तो आप हमारी वीडियो पर वॉच करें और चैनल पे विजिट करें। तो गाइस, आज हम बात करेंगे जंगली अनार की। बाज़ार में बिकने वाला या जिस अनार की हम फार्मिंग करते हैं उससे तो आप सभी लोग वाकिफ़ हैं, लेकिन आज हम आपको जंगलों में पाए जाने वाले अनार के बारे में बताएंगे। इसको जंगली अनार, दाड़िम या पहाड़ी अनार के नाम से भी जाना जाता है। और अगर हम इस प्लांट पे थोड़ी डिस्कस करें तो ये प्लांट श्रब टाइप होता है और इसकी अप्रोक्स हाइट 5 to 6 मीटर तक होती है। और इस प्लांट में कांटे मिलते हैं। इसका होल प्लांट में आपको कांटे मिलेंगे। और ये प्लांट आपको मेनली सब ट्रॉपिकल टू टेम्परेट जोन में ग्रो करते हुए दिखाई देगा। इंडिया में उत्तराखंड, राजस्थान, उड़ीसा, तमिलनाडु, कर्नाटक, हरियाणा एंड अदर एरियाज में आपको दिखेगा। इस प्लांट का बार्क कलर में कुछ ब्राउनिश और उसकी पत्तियां दोनों सिरों पर नुकीली कलर में लाइट ग्रीन और शाइनिंग लिए हुए होती हैं। देखिए पत्तियां और जो इसका टेक्सचर है ट्री का, आपको अनार से ही मिलता जुलता दिखेगा। लेकिन अगर आप गौर से देखेंगे तो इसकी पत्तियां अनार से कुछ छोटी और इसके जो फल होते हैं वो भी साइज में कुछ छोटे होते हैं अगर हम अनार से कंपैरिजन करें तो। लेकिन मेडिसिनल वैल्यू की अगर हम बात करते हैं तो इसमें हाई वैल्यू रहती है। और फ्लावरिंग इस प्लांट में स्प्रिंग सीजन में होती है। अभी विंटर चल रहा है तो अभी देखिए इसमें पतझड़ हुआ है, लेकिन फिर भी कुछ पत्तियां इसके सिरों पर हमें टिकी हुई दिखाई दे रही हैं। अब हम बात करेंगे इस प्लांट के मेडिसिनल यूज़ की। तो सबसे पहले जैसे हमने आपको कहा था कि इसकी रूट से लेके पत्ती तक सभी कुछ काम का है। तो अगर कभी आपको पेट में कीड़े हो जाते हैं, वॉर्म्स हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में आप इस प्लांट की थोड़ी सी रूट को ले लें। रूट को धो लें, धोने के बाद कूट लें। कूटने के बाद जो रस निकलेगा उसका आप अगर रोज़ सुबह खाली पेट सेवन करना शुरू कर दें तो आप देखेंगे कि कुछ ही समय में आपको पेट के कीड़ों से निजात मिलेगी। और इस प्लांट के जो फल हैं वो एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होते हैं। और विटामिन सी भी इस प्लांट के फलों में पाया जाता है। इसके फल अगर आप देखेंगे तो कलर में रेड टू डार्क रेड होते हैं और स्वाद में खट्टे मीठे होते हैं। फ्रूट जो होता है जब अनमेच्योर होता है तो ग्रीन कलर में और पकने के बाद ब्राउन कलर में
देखा जाता है। इसके फ्रूट्स का यूज एंटीऑक्सीडेंट्स की तरह पुराने समय से ही होता रहा है। इसके अलावा अगर पेट में कभी दर्द हो जाती है या डिसेंट्री हो जाती है तो उस कंडीशन में भी इस प्लांट के फलों का अगर आप सेवन करेंगे तो आपको आराम मिलेगा। और एक मज़े की बात यह है कि इस प्लांट के फलों का जूस निकाल कर भी उसको प्रिजर्व कर लिया जाता है। आज से नहीं, ये पुराने समय से ही किया जाता है, और जो कि विशेषकर हमारे पेट में दर्द होने पर या डिसेंट्री होने पर यूज होता है। और अगर आप मार्केट में भी देखेंगे तो आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही टाइप से दाड़िम के फ्रूट का जूस मिल जाएगा, क्योंकि आजकल बहुत सी सेल्फ एम्प्लॉयड जो ग्रुप्स भी हैं वो भी इसके जूस को बनाकर सीजन में रख लेते हैं। तो ऑल ओवर हमको इसका फ्रूट जूस मिल जाता है और वोल ईयर भी आपको मिल जाएगा। और अगर हम बात करें इसके फल के छिलके की, तो उसका भी यूज गले में खराश हो जाने पर और गले में खांसी होने पर किया जाता है। खांसी हो रही है आपको, तो आप इसके जो फल होता है उसका सूखा हुआ छिलका मुंह में डालना, उसको चूसते रहें। और देखिए, आप 3-4 दिन ही ऐसा करेंगे तो आपको जल्द ही खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। और सर्च में ये भी आया है कि अगर हम इसके फलों का रेगुलर यूज करते रहें तो ये हमको कैंसर, हाई बीपी से भी प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि इसके फलों में एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। इसके अलावा हाई बीपी की कंडीशन को कंट्रोल करता है और हमारे हार्ट को प्रोटेक्ट करता है। इस प्लांट की जो लकड़ी है ये भी बहुत टिकाऊ मानी जाती है, और एंशिएंट टाइम से ही इसका जो यूज है, जो हमारे विलेजेज में लोग रहते हैं वो वॉकिंग स्टिक बनाने में करते हैं, और जो एग्रीकल्चर टूल्स हैं उनके हत्थे बनाने में भी इसका यूज किया जाता है। तो ये प्लांट एक मल्टीपर्पज़ सोर्स भी रखता है। और आपको जान के हैरानी होगी कि इसके फल जो होते हैं, फ्रूट्स में जो सीड्स हैं उनसे भी ऑयल निकलता है, और इस ऑयल का यूज मशीनों में किया जाता है। तो उसका कॉमर्शियल यूज़ भी है। उसमें ऐसी खासियत होती है कि उससे जो हमारी मशीनें हैं उनकी स्पीड है और उनके रख रखाव में ये एक अहम भूमिका निभाता है। और जो हमारे पहाड़ी एरियाज हैं उनमें ये संस्कृति में रचा बसा है। इंडिया के अलावा ये नेपाल, तिब्बत, भूटान, चाइना, पाकिस्तान एंड अदर वेस्टर्न कंट्रीज में उगते हुए देखा जाता है। इस प्लांट पर हमने अदर वीडियो जो बनाई हुई हैं, अगर आप चैनल पे विजिट करेंगे तो आपको आसानी से वीडियोज वॉच हो जाएंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।